Actually, I was copying a few images in the slide, so that. Okay, so once again, assalamu alaikum and good morning, everyone. Okay, now we come with the new topic. Okay, in the very first slide, we'll take some part of the revision, some revision of the previous slide, and then we'll continue with the next one. Okay, let the students join because the time is 10:08. Okay, already we have wasted around 8 minutes. So they will be coming and they will be joining. Okay, not to worry. And I'll be, in 2 minutes, I'll be revising the thing. So till then, students can join. Okay, we have still 2 minutes ahead. Okay, so in the last few session, I think in the last session only, we have started with this particular operating system structures. Okay. So it was the last topic, I think so, but we have one more topic in this particular chapter. We were supposed to complete this particular chapter in the last lecture only, but we could not do that. But now we in this particular lecture, we will be completing this chapter. And tomorrow, from tomorrow, we'll be starting the next chapter. Okay. So we started with the operating system structure. And we have gone through that there are, it is very complex software. Okay, this is not like MS Paint, or this is not like MS Word, or this is not like just a simple application. Okay, it is having a lot of modules. I think 6 or 7 modules are there. If you see the components of operating system, we have seen the components of operating system. In this component of operating system, we have seen total 8 components. Okay. So your operating system consists of, these 8 components. Okay, 8 components, when you combine them together, so their operating system will be formed. Okay, so for this, we have to precisely give the inputs also. We have to take the output also. Okay, we have to take the output carefully, and then all the function which my operating system is performing. So I need to manage each and everything in such a way that every task is segregated in number of modules. Okay, so we have gone through these structures. The very first structure we have seen was simple structure. It was a simple structure in which you can see on the top of the layer, you can see application program, the program or the application from which you people interact, and at the last, the device driver and all the hardware part is there. So we were not having, quite good system because, it was it you can take the example of MS-DOS. Okay, so जहाँ पर हम लोग we were interacting with the hardware directly with the help of command line. After that, we came up with the second one, the second structure, that is layered structure. In this layered structure, you have already seen the diagram. So in this particular structure, you have seen starting from layer 0, layer 1, layer 2, up to layer n-1, then layer n. Okay, so the bottom layer is the hardware layer, and the top layer is the user interface layer, from where the user interact with system or operating system. Then we came up with the new topic. It was kernel. Kernel, it's the innermost part of the operating system, most crucial part, most important part, core component of operating system. Okay, and this is the kernel. This is kernel only who is communicating between the different processes. When process wants to communicate with each other for some task, for some, for some resources, so these processes, communicate with the help of IPC, and it was being supported by the kernel only. IPC is the inter-process communication. Okay. It has a complete core over the so, sorry, complete control over the system also. Okay, then we came up with the responsibilities. Okay, हम इसको ज़्यादा deep में नहीं जाते हैं. Then we came up with the types of kernel: monolithic, micro kernel, hybrid, X nano and XO kernels. Okay, so these are not the part, but monolithic and micro kernel we have seen. These are the part of this particular operating system structure. So we have completed the two and the third one also, that is monolithic kernel also. So in monolithic kernel, we have seen that monolithic, it means everything will be put together in a one unit. Okay, so you can think that your entire operating system, okay, is in kernel space. And I played you people also that in operating system we are having two spaces, like we have user space where user applications are executed, and one is the kernel space where the kernel where the server level or
सिस्टम लेवल एप्लीकेशंस आर बीइंग एक्सिक्यूटेड, ओके, जिसको हम लोगों, जैसे फॉर एग्जांपल आई गिव यू वन एग्जांपल आल्सो, दैट वी यू डोंट हैव टू स्टार्ट द नेटवर्क, द नेटवर्क स्टार्टेड ऑटोमेटिकली बिकॉज दैट्स द सर्वर लेवल और हायर लेवल प्रोग्राम व्हिच हैज बीन स्टार्टेड बाय द ऑपरेटिंग सिस्टम इटसेल्फ. सो इट रिमेन्स इन द कर्नल स्पेस. And if you think that you have to open the MS Word, then you will open MS Word, Microsoft का Office का आप MS Word जब open करेंगे, so it will open in the user space because it's a user application, okay? So you can just differentiate between the kernel space and the user space, okay? And then in monolithic kernel, it contains all the services like process का manage करना, file का manage करना, then scheduler. What is the scheduler? Scheduler is a one component which schedule all the processes which are coming for execution. We'll have a brief discussion on this particular scheduler in the process management, that is in the second chapter. Okay, तो वहाँ पर एक लॉन्ग टर्म शेड्यूलर होता है, एक मतलब शॉर्ट शेड्यूलर होता है, ऐसा दो तीन टाइप के शेड्यूलर्स होते हैं. ठीक है, सो ऑल दीज टास्क आर बीइंग डन बाय द यू नो इन दिस पर्टिकुलर मोनोलिथिक कर्नल. ठीक है, इसके अंदर भी सारी सर्विसेस थी. The monolithic kernel is one single program that contains all of the code necessary to perform every task related to, मतलब kernel related task के अलावा जो भी दूसरे टास्क हो सारे इसमें कर सकते हैं, यानी कि आपके पास में जो monolithic kernel है, it can perform all the task. लेकिन कुछ इसके disadvantage भी हम लोगों ने देखे थे. हाँ, यहाँ तो पहले कुछ advantages है, high privilege, high performance, okay, it is larger than the micro kernel. इट इज फास्ट, यूजर एंड कर्नल शेयर सेम एड्रेस स्पेस, थोड़ा फास्ट है, स्विचिंग डिले नहीं आता है बिकॉज सबका सब कहाँ पर है, एक ही जगह पर है, तो अगर चाहिए तो वहीं से लो और अगर नहीं चाहिए तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर चाहिए तो वहीं से लो. और मैंने आपको डिफरेंस बताया था. अभी आगे आपका जो आएगा माइक्रो कर्नल, इन माइक्रो कर्नल दे हैव डिवाइडेड द स्पेस इनटू टू पार्ट, वन वाज यूजर स्पेस, सेकंड इज द कर्नल स्पेस. तो यूजर स्पेस में यूजर एप्लीकेशन, कर्नल स्पेस में कर्नल एप्लीकेशन, कर्नल लेवल, सर्वर लेवल और हायर लेवल एप्लीकेशन कर. ठीक है, तो अगर कभी एक यूजर लेवल प्रोसेस को, यूजर लेवल एप्लीकेशन प्रोग्राम को कर्नल लेवल एप्लीकेशन प्रोग्राम से कुछ अगर काम है, तो क्या करना होगा, यहाँ से रिक्वेस्ट भेजेगा इसको, फिर ये रिक्वेस्ट को कंप्लीट करेगा, फुलफिल करेगा. तो यहाँ पर जो एक इसने काम बोला उसको, फिर ये काम करेगा, तो ये जो स्विच हो रहा है, आपका जो सिस्टम है, आपका जो प्रोसेसर है, तो वो यहाँ से यहाँ पे स्विच हुआ. ठीक है, जब यहाँ से यहाँ पे स्विच हुआ, तो ये जो स्विच का जो डिले है, द डिले इज द टाइम, यहाँ पर हम लोग डिले को नॉर्मली बोलते हैं टाइम. ठीक है, तो जो स्विचिंग का जो टाइम है, तो ये टाइम हमारा इसमें बचता है बिकॉज यहाँ पर यूजर स्पेस कर्नल स्पेस नहीं है, मोनोलिथिक के अंदर ऑल कंबाइंड इन वन यूनिट. ओके, सो द एवरीथिंग इज देयर इन वन यूनिट इन द मोनोलिथिक कर्नल, सो द स्विचिंग डिले इज सेव्ड. ओके, दैट्स अ रीजन. When you see the next one, that is micro kernel. In micro kernel, we have, you know, provision. We have provision of user space and kernel space. Then hard to extend because everything is in one. Okay, अगर कोई चीज अगर एक साथ में है, कोई चीज पूरी की पूरी एक साथ में है, तो उसको extend करने के लिए बहुत मुश्किल होती है. But if the same thing we have divided into sections, okay, we have if we have divided the same thing in the section, then you can easily add or you can remove the things. Okay. So, इसीलिए कहा कि हार्ड टू एक्सटेंड. देन दिस मोनोलिथिक का डायग्राम, आई थिंक लास्ट टाइम वी हैव ऑलरेडी सीन दिस डायग्राम. यू कैन सी दीज आर द एप्लीकेशंस, ओके, एप्लीकेशन प्रोग्राम व्हिच आर रनिंग, ओके, एंड एवरीथिंग दे हैव पुट इनसाइड दिस पर्टिकुलर बॉक्स एंड दिस इज कर्नल. सो बेसिकली दिस इज द मोनोलिथिक कर्नल का डायग्राम एंड ऑल द हार्डवेयर लेवल जो चीजें हैं, जैसे सीपीयू, नेटवर्क, मेमोरी, डिस्क, ऑल आर देयर. सीपीयू प्रोसेस शेड्यूलिंग के लिए वगैरह काम आएगा, ये आपको नेटवर्क लगेगा कहीं पर भी आपके एप्लीकेशन, जैसे आपका मोजिला फायरफॉक्स, इट मे रिक्वायर्ड व्हेन यू स्टार्ट मोजिला फायरफॉक्स और क्रोम, सो इट नीड अ नेटवर्क और कम्युनिकेशन, क्योंकि भाई जब तक उसको आप इंटरनेट देंगे नहीं, तो तब तक वो कैसे आपको ब्राउजिंग करने देगा. सो उसको नेटवर्किंग भी लगेगी. देन यू नीड अ मेमोरी ऑल्सो, इफ एनी ऑफ द प्रोसेस वॉन्ट्स टू कम एंड एग्जीक्यूट, देन इट रिक्वायर्स मेमोरी. विदाउट मेमोरी एलोकेशन योर प्रोसेस कैन नॉट बी एग्जीक्यूटेड. ओके, and then afterward if you require some file, if you want to play some movie, okay, if you want to play some movie, then you need to access, you want the access of hard disk also, that is the disk. okay, तो यहाँ पर आपको ये सारा का सारा पार्ट नीचे हार्डवेयर में दिया. ठीक है, so this is the one possible diagram which you can draw for the monolithic kernel. okay, now it was the revision of the last chapter. It took around, I think, काफी टाइम लग गया इसको, 5 मिनट के ऊपर लग गए, बट तो रिवीजन इम्पोर्टेंट है.
सो नाउ विल स्टार्ट विद द ये मोनोलिथिक ही है ना, एडवांटेज इसके मैंने डाला था यहाँ पर और इसके कुछ डिसएडवांटेज डाला था। एडवांटेज सिंपल टू डिजाइन, इंप्लीमेंट, फास्टर, स्मॉलर, लेसर कोड, लेस कोड, फ्यूअर बग और लेस सिक्योरिटी प्रॉब्लम। कोड कम है तो बग्स भी कम आएंगे और सिक्योरिटी भी कम देखना पड़ेंगे। सो कुछ डिसएडवांटेजेस हम लोग ने लिखे थे, एग्जांपल लिखा था मैंने, यू कैन जस्ट गो थ्रू। ओके लेट मी स्टार्ट विद द नेक्स्ट वन, दैट इज माइक्रो कर्नल। ओके सो हियर आई एज आई टोल्ड यू दैट इन माइक्रो कर्नल वी हैव अ प्रोविजन ऑफ यूजर स्पेस एंड अ कर्नल स्पेस। ओके तो यहाँ पर हमारे पास में कर्नल को दो पार्ट में डिवाइड किया, तो यूजर का पार्ट अलग, कर्नल का पार्ट अलग। ओके सो वी हैव अ प्रोविजन टू एग्जीक्यूट द यूजर प्रोग्राम, यूजर एप्लीकेशन प्रोग्राम इन द यूजर स्पेस ओनली, एंड द कर्नल विल एग्जीक्यूट देयर हायर लेवल एप्लीकेशन प्रोग्राम इन द कर्नल स्पेस। ओके सो दोनों को डिवाइड किया है। माइक्रो कर्नल आर्किटेक्चर इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम द मोनोलिथिक वन। अब क्या है डिफरेंस, विल सी। ओनली मोस्ट फंडामेंटल टास्क आर परफॉर्म, हार्डवेयर, मेमोरी मैनेजमेंट एंड देन मैंने के मेमोरी को मैनेजमेंट तो वहां पर भी होता था, मैसेज पासिंग बिटवीन द प्रोसेस, दिस इज वन इंपॉर्टेंट पार्ट, वहां पर भी होता था ऑलमोस्ट, बिकॉज सारे के सारे ऑलमोस्ट सेम ही है, तो उसमें से काफी सारे टास्क पहले वाले, लेकिन दीज आर द इंपॉर्टेंट वन विच आर रिक्वायर्ड फॉर एग्जीक्यूशन ऑफ द ऑपरेटिंग सिस्टम। क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम में इफ यू वांट टू प्ले सम मूवी देन यू नीड द डिस्क मैनेजमेंट आल्सो, इफ यू आर डूइंग सम टास्क, यू आर ओपनिंग द एमएस पेंट, एमएस वर्ड, एमएस एक्सेल। ओके सो देन ऑल दीज आर नथिंग बट द प्रोसेसेस व्हिच आर रनिंग ऑन व्हिच आर एग्जीक्यूटिंग योर ऑपरेटिंग सिस्टम। ओके सो इन ऑर्डर टू मैनेज, इन ऑर्डर टू कम्युनिकेट, यू नीड द मैसेज पासिंग बिटवीन द प्रोसेसेस, यू हैव टू एलोकेट द मेमोरी फॉर दीज प्रोसेसेस आल्सो, and after that you need the hardware support also. So these are the very fundamental tasks. Even more and more tasks will be there, but I have not mentioned over here, but maybe it may come in this particular task task list. All of the services like implemented in user space referred as a server. So most micro kernels use message passing to handle requests between two servers. We हम लोग ने already देखा है पहले चीज कि when two process communicate तो दो process के बीच में जो communication है तो micro kernel आपको support करेगा बात करने के लिए। दो server बोला है तो actually जो service use करेंगे तो उनके जो मतलब होता है ना, for example आपकी file service, okay? If I say file service, then फाइल सर्विस को प्रोवाइड करने वाला एक ना कोई सर्वर होगा, ठीक है। सो दैट सर्वर मे कम्युनिकेट विद अनदर सर्वर आल्सो, ओके, या दैट सर्वर इज कम्युनिकेटिंग विद द क्लाइंट आल्सो। सो ये चीज यहाँ पर माइक्रो कर्नल के अंदर हो सकती है। ओके वन मोर थिंग है, सेपरेट कर्नल एंड यूजर स्पेस इज प्रोवाइडेड एंड साइज इज स्मॉलर। साइज वहां पर भी स्मॉल थी, यहाँ पर भी स्मॉल है, बट यहाँ पर एग्जीक्यूशन स्लो, यू नो द रीजन व्हाई द एग्जीक्यूशन इज स्लो। ओके बिकॉज़ यू नो वी हैव अ स्विचिंग डिले आल्सो, वहां पर स्विचिंग डिले हमारा सेव होता था। इन द मोनोलिथिक कर्नल, इन द कर्नल द स्विचिंग डिले वाज सेव। ओके बट इन दिस कर्नल द स्विचिंग इज देयर। ओके द स्विचिंग बिटवीन द यूजर स्पेस एंड कर्नल स्पेस प्रोग्राम, सो यहाँ पर डिले हो सकता है, यहाँ पर टाइम लग सकता है, इसके लिए एग्जीक्यूशन भी स्लो है। देन वी हैव क्रैश इफेक्ट ऑन वर्किंग एनवायरनमेंट। तो इफ अगर कभी आपका कर्नल क्रैश होता है कॉज ऑफ एक्स वाई जेड रीजन, तो ये आपके वर्किंग एनवायरनमेंट पर इफेक्ट करेंगे। तो कुछ ये है। देन वी हैव मेंशन सम, ओके वी हैव आई हैव ड्रॉन टू डायग्राम, वन वाज देयर, मैंने एक तो लेफ्ट वाला कहीं से निकाला था तो मैंने सोचा ड्रॉ कर लेता हूँ उसको, एंड देन जो राइट वाला है आपकी बुक में है, ठीक है। चलो पहले लेफ्ट वाला देखते हैं। ऑन द टॉप ऑफ द डायग्राम यू कैन सी ऑल द एप्लीकेशंस आर देयर, ऑल द एप्लीकेशंस आर देयर एंड दोस एप्लीकेशंस आर कनेक्टेड विद द एप्लीकेशन आईपीसी, दैट इज इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन, यूनिक्स सर्वर, डिवाइस ड्राइवर, फाइल सर्वर, ऑल द मेन सर्वर्स आर देयर बिकॉज ऑल द प्रोसेस आर। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई आप मूवी प्ले कर रहे हो तो मूवी प्ले करने वाला ये आपका प्रोसेस को भी यानी एप्लीकेशन को भी कॉन्टेक्ट करेगा और आपके फाइल सर्वर को भी कॉन्टेक्ट करेगा, बिकॉज आपकी जो मूवी फाइल है वो फाइल सर्वर पर है, यानी कि आपके हार्ड डिस्क में है। ओके और आपके प्रोसेस को मैनेज कौन करेगा, आपका एप्लीकेशन सर्वर, ठीक है, जो कि आईपीसी भी मैनेज करेगा, यू कैन सी ऑन द लेफ्ट हैंड साइड। ओके
तो डायग्राम उतने कुछ ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है, बट यू नीड टू रिमेम्बर कि हाँ कौन सी चीज कहाँ पर है और कैसे कनेक्टेड है. सो ऑल दीज आर दी सर्वर्स, और वी कैन से डिवाइस ड्राइवर है, सर्वर है, एप्लीकेशन सर्वर है, आईपीसी है. सो ऑल दीज मॉड्यूल्स आर केप्ट इन बिटवीन ऑफ द एप्लीकेशन. दीज आर द एप्लीकेशन वेयर योर एक्चुअल एप्लीकेशन विल रिसाइड, लाइक यू हैव अ गूगल क्रोम, यू हैव एमएस वर्ड, ओके, यू हैव एमएस पेंट, ओके. सो ऑल दीज एप्लीकेशन will come in this particular rectangular box, okay, and those are connected with this small box, okay, and then we have again IPC, virtual memory, and then scheduler. Scheduler क्या करेगा? Scheduler आपके processes को schedule करेगा. Virtual memory if required आपको memory allocation deallocation के लिए provide. IPC आपको communication provide करेगा. So all these, you know, एक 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 मतलब एक module इस side में, यहाँ पर हार्डवेयर और आपके सर्वर्स को कम्युनिकेट करवाने के लिए बीच में एक और मॉड्यूल रखा है. वही सेम डायग्राम आप लोग राइट हैंड साइड में भी देख सकते हैं. राइट हैंड साइड वाला आपको शायद थोड़ा और अच्छा लगे. सो एज वी हैव सीन दैट यहाँ पर एक थोड़ा सा पार्टीशन किया है इसमें, ठीक है. एंड यू नो दिस पार्टीशन इज फॉर यूजर स्पेस एंड दी कर्नल स्पेस, ओके. ऑन द लेफ्ट हैंड साइड यू कैन सी द यूजर स्पेस इज देयर. व्हाई यूजर स्पेस? एज यू कैन सी मोजिला, ये मोजिला कोई सिस्टम प्रोग्राम नहीं, मतलब कोई ये हम लोग इंस्टॉल किए हमने, ठीक है. So this particular application, whatever you are looking at the left hand side, that is जो मेरा देखो यहाँ पर मेरा माउस होवर कर रहा है. So this particular area is for the user space. Okay, this is the user space where all the user application reside. Okay, and on the right hand side there is a kernel space. Okay, where the kernel level, higher level application program will reside or will execute. Okay, so both are having different space in micro kernel. So you need to remember one important, very very important point regarding the monolithic and micro kernel is that in monolithic everything is put together and combined together to form one kernel. Okay, so there's a, you know, combined, हर एक चीज को combine किया है यहाँ पर, ठीक है. So we'll be having separate, we'll be having a single source code which will perform all the task, okay, all the task of the kernel. हमारे पास में कोई सेग्रीगेशन नहीं, बट इन कर्नल, दैट इज इन माइक्रो कर्नल, वी हैव, यू नो, टू सेपरेट स्पेस फॉर द यूजर एप्लीकेशन प्रोग्राम एंड वन सेपरेट स्पेस फॉर द एप्लीकेशन प्रोग्राम ऑफ द हायर लेवल. ओके, सो दिस इज, यू कैन सी द नेटवर्किंग बॉक्स, फाइल सिस्टम, प्रोसेसेस, वर्चुअल मेमोरी, ठीक है. तो डायग्राम अपने अपने हिसाब से बना सकते हैं लोग, अपने हिसाब से डायग्राम बनाते हैं. तो हो सकता है आप लोग समझ के कुछ और डायग्राम इसको बनाए, ठीक है. मतलब यहाँ पर आप कुछ दो तीन बॉक्स और रख दो, जैसे कि प्रोसेस मैनेजमेंट और फिर वर्चुअल मेमोरी, आईपीसी, ऐसा आपने दो तीन रख दिए. आईपीसी भी यहाँ पर मेंशन किया एक्चुअली, इसके लिए जरूरत है, ओके. सो और फिर नीचे जो हमारा माइक्रो कर्नल है, अब यहाँ पर ये लेवल पे हमारा माइक्रो कर्नल है. तो माइक्रो कर्नल एक्चुअली देखा जाए तो आपके जो है ना, यूजर स्पेस और ये कर्नल स्पेस, ये दोनों इसके आपके अंदर ही, ये बॉक्स में. लेकिन उसको इलाबरेट करने के लिए एंड जस्ट टू शो एंड जस्ट टू प्रेजेंट दैट दीज बॉक्सेस आर देयर इन दिस द बिग रेक्टेंगुलर बॉक्स ओनली, मतलब ये मोजिला, अपाची, ईमैक्स, ऑल दीज आर सम काइंड ऑफ यूजर एप्लीकेशन प्रोग्राम्स, ओके. सो ऑल दीज एप्लीकेशन प्रोग्राम यू कैन फाइंड इन दिस पर्टिकुलर बॉक्स, यहाँ वाले पार्ट में आधे तक. चलो इसको मैं ड्रॉ करके देखता हूँ, ये कर लो, ये यहाँ से आधा पार्ट डिवाइड, ठीक है. ये हमारा है यूजर स्पेस, ओके, यूजर स्पेस. ये तीनों जो हमारी एप्लीकेशन है वो यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है. एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, ठीक है. हो सकता है कुछ और एप्लीकेशन, मैंने एमएस वर्ड ओपन किया तो एमएस वर्ड आपका यहाँ पर आ गया, मैंने एमएस पेंट ओपन किया तो मेरा एमएस पेंट यहाँ पर आ गया, ठीक है. सो ऑल द एप्लीकेशन प्रोग्राम व्हिच यू आर गोइंग टू एग्जीक्यूट विल कम इन माइक्रो कर्नल. आई एम टॉकिंग अबाउट द माइक्रो कर्नल. सो ऑल दोज एप्लीकेशन प्रोग्राम विल कम इन द यूजर स्पेस, ओके. तो इसको यहाँ पर दिखाने में, यहाँ पर ज्यादा एकदम गर्दी हो जाएगी, रश हो जाएगा, इसके लिए यहाँ पर अलग से दिखाए, ठीक है. दैट्स द रीजन. देन वी हैव यूजर, वी हैव कर्नल स्पेस प्रोग्राम, वी हैव कर्नल स्पेस एप्लीकेशन प्रोग्राम विच यू कैन सी नेटवर्किंग, फाइल सिस्टम, वी हैव प्रोसेस मैनेजमेंट, वी हैव वर्चुअल मेमोरी. सो ऑल दोज मॉड्यूल्स वी हैव शोन इन हियर, उसको आप यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं. आपका नेटवर्किंग यहाँ पर आ गया, फाइल सिस्टम आपका यहाँ पर आ गया, आपका प्रोसेस मैनेजमेंट यहाँ पर आ गया, ठीक है. और उसके बाद में फिर आपका वर्चुअल मेमोरी आपका यहाँ पर आ गया. सो यू कैन कीप ऑल दोस पर्टिकुलर बॉक्सेस इन दिस हाफ रेक्टेंगुलर बॉक्स, ओके. तो इसको यहाँ पे अलग से दिखाने के बजाय
मतलब अंदर दिखाने के बजाय यहाँ पे अलग से दिखाए, ठीक है। एंड द लोअर लेवल यू कैन सी वायर इज सीपीयू, नेटवर्क, मेमोरी, डिस्क, ये सब क्या है आपके, ये सब आपका हार्डवेयर है, ठीक है। सो हार्डवेयर जो आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं वही सेम हार्डवेयर आपका यहाँ पर है, ठीक है। ये सारा का सारा आप हार्डवेयर है, ओके। सो दिस इज ऑल अबाउट द माइक्रो कर्नल, ओके। द मेन पॉइंट, द मेन थिंग यू नीड टू अंडरस्टैंड अबाउट दिस मोनोलिथिक एंड माइक्रो कर्नल इज दैट टू पॉइंट्स आर इम्पोर्टेंट। इन मोनोलिथिक एवरीथिंग दे हैव पुट टुगेदर इन वन बॉक्स, ओके, इन वन यूनिट। इन माइक्रो कर्नल इट इज नॉट लाइक दैट, दे हैव डिवाइडेड इन टू नंबर ऑफ मॉड्यूल्स। नंबर सेकेंड पॉइंट, इन मोनोलिथिक कर्नल वी डोंट हैव एनी यूजर स्पेस एंड द कर्नल स्पेस, बट इन द माइक्रो कर्नल वी हैव यूजर स्पेस एंड द कर्नल स्पेस ऑल्सो, ओके। सो दैट यू नो दीज आर द टू इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रिगार्डिंग द मोनोलिथिक एंड द माइक्रो माइक्रो कर्नल, ओके। सो यहाँ तक आप लोग का था स्ट्रक्चर, ऑपरेटिंग सिस्टम स्ट्रक्चर, ओके। एग्जामिनेशन क्वेश्चन, वन एग्जामिनेशन क्वेश्चन मोनोलिथिक और माइक्रो कर्नल, वन क्वेश्चन कम्स इन एग्जाम फॉर 5 मार्क्स, और बोथ दी डायग्राम और बोथ दी स्ट्रक्चर कम विल कम इन एग्जाम फॉर 10 मार्क्स, ओके। सो इट माइट बी पॉसिबल। सो आई होप दिस इज क्लियर नाउ, ओके। ऑपरेटिंग सिस्टम स्ट्रक्चर एंड वी हैव लास्ट टॉपिक दैट इज सिस्टम कॉल, ओके। सो वी हैव लास्ट टॉपिक, विल ट्राई टू कवर दिस पर्टिकुलर टॉपिक इन दिस लेक्चर ऑन, ओके। एंड दिस इज वेरी सिंपल, वी जस्ट हैव टू गो थ्रू ऑल दी सिस्टम कॉल्स व्हिच आर अवेलेबल इन डिफरेंट सेक्शन, डिफरेंट कैटेगरी, ओके। सो फर्स्ट ऑफ ऑल विल ट्राई टू लर्न व्हाट इज सिस्टम कॉल नाउ, ओके। अच्छा, बिफोर स्टार्टिंग विद द सिस्टम कॉल, प्लीज प्लीज लेट मी नो, हैव यू अंडरस्टूड व्हाट वी हैव डन टुडे। ऑपरेटिंग सिस्टम स्ट्रक्चर, यू नीड टू मेमोराइज द डायग्राम, द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, यू नीड टू मेमोराइज द डायग्राम फर्स्ट, ओके। एंड आफ्टर दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड द पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इन द मोनोलिथिक एंड माइक्रो कर्नल। सिंपल एंड लेयर्ड आर नॉट आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन, बट दीज टू वन दैट इज मोनोलिथिक एंड माइक्रो कर्नल्स आर ऑलवेज देयर, नॉट ऑलवेज देयर बट मोस्ट ऑफ द टाइम इट कम्स इन एग्जाम, ठीक है। सो I hope you people have understood about the monolithic and micro kernel. Okay. So proceeding with the system call now. Okay. So system call is again a viable question, and you know a lot of different questions can be asked from the system call. Okay. So basically, a system call provide an interface to the services made available by an operating system. ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा और elaborate करूँगा आपको इसके, लेकिन बाद में पहले क्या क्या बोल रहे हैं पहले भाई साहब की बात सुन लेते हैं, ठीक है। एंड दीज सिस्टम कॉल्स आर जनरली रिटन इन सी लैंग्वेज एंड सी प्लस प्लस लैंग्वेज, बिकॉज दीज आर यू नो दीज आर द सिस्टम कॉल, दीज आर द कमांड व्हिच आर बीइंग अंडरस्टैंड बाय द ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, हमने कोई एप्लीकेशन ओपन किया, हमने वीएलसी प्लेयर ओपन किया, ठीक है। तो मैंने डबल क्लिक किया वीएलसी प्लेयर पे, तो मेरा एप्लीकेशन ओपन हुआ, एप्लीकेशन ओपन हुआ, बैकग्राउंड में क्या हुआ, बैकग्राउंड में एक प्रोसेस स्टार्ट हुआ VLC करके, ठीक है। तो VLC का एक प्रोसेस स्टार्ट हुआ। अब जब VLC ओपन होगा, तो VLC ओपन होगा तो VLC ऑपरेटिंग सिस्टम को जो जो काम करने के लिए, VLC प्लेयर ऑपरेटिंग सिस्टम को जो जो काम करने के लिए बोलेगा, बोलेगा इन टर्म्स ऑफ सिस्टम कॉल। जैसे फॉर एग्जाम्पल, मैंने VLC ओपन करके, आप लोगों को अगर मूवी ओपन करना है तो आप यूजुअली डबल क्लिक कर देते हो आपकी मूवी पे, या वीडियो फाइल पे आप डबल क्लिक करते हो तो मूवी ऑटोमेटिक ओपन हो जाती है। बट आपने अगर VLC ओपन किया हुआ है, तो VLC ओपन होते ही आपको फाइल का ऑप्शन आता है ऊपर, फाइल एडिट का ऊपर जो ऑप्शन आता है, फाइल ओपन ओपन करके जो ओपन करनी है आपने उस पर डबल क्लिक किया, ठीक है। तो ये जो आपने डबल क्लिक किया, तो ये चीज हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम को समझेंगी कैसे, कैसे समझेंगे ये, उसके लिए एक सिस्टम कॉल लगेगा, ठीक है। आप कुछ टास्क परफॉर्म करवा रहे हो, सो दैट टास्क हैज टू बी अंडरस्टूड बाय द ऑपरेटिंग सिस्टम, एंड हाउ योर ऑपरेटिंग सिस्टम इज गोइंग टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर टास्क विद द हेल्प ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। फाइल सिस्टम में से फाइल एक्सेस कर रहे हो, उसको आप बोलोगे कि मुझे फाइल चाहिए, तो क्या मुंह से बोलेंगे हम लोग, नहीं मुंह से नहीं बोलेंगे, फिर कैसे बोलेंगे। हम लोग तो जहाँ क्लिक करना है क्लिक कर देंगे, बट दैट क्लिक विल टेल दी ऑपरेटिंग सिस्टम टू अंडरस्टैंड दैट के ये यूजिंग यूजिंग एनी सिस्टम कॉल, वो बताएगा कि ये काम कर, यानी कि एवरीथिंग इज डन विद द हेल्प ऑफ द सिस्टम कॉल। जब हम लोग आगे जाएंगे तो यू विल श्योरली यू विल अंडरस्टैंड अबाउट दिस सिस्टम कॉल, ठीक है। सो
जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल एग्जाम्पल मैंने लिखा नहीं हूँ, बट आई एम जस्ट आई विल आई विल मतलब आई विल बी डिस्कसिंग विद यू पीपल. ओके, नाउ आई नीड योर इंटरेक्शन ऑल्सो वे. सो लेट अस फर्स्ट यूज एन एग्जाम्पल टू इलस्ट्रेट हाउ सिस्टम कॉल्स आर यूज. ओके, सो वी हैव वन प्रॉब्लम डेफिनेशन विद अस. एवरीवन जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम डेफिनेशन, व्हाई सिस्टम कॉल्स आर रिक्वायर्ड एंड हाउ इट इज यूज्ड. ओके, वी हैव टू राइट वी आर राइटिंग अ सिंपल प्रोग्राम टू रीड, यू नो, इन सी लैंग्वेज और इन पाइथन और इन जावा, whichever is application applicable for you, so you can do, you can process. Just imagine करो और मुझे बताओ, because I'll be asking you people, okay, what's going on. So we are writing a simple program. We are writing a simple program to read data from one file and copy them to another file. That's a very simple program. File system का program है, file IO का program है आपका, ठीक है? File management का IO का program, ठीक है? तो Someone please tell me what will be the procedure, how you are going to write the code or how you are going to write. Just मुझे पहले logic बताओ कि आप लोग क्या करने वाले हो. आपको एक program लिखना है जिसमें you have to read the data from one file and you have to write the same data into another file. ठीक है, समझ में आ रहा है क्या problem definition है? We have to write a program. We have to write a program to read data from one file, to read data from one file and we have to copy the same data to another file. ठीक है, तो आप उसको बिट बाय बिट मतलब जो करेंगे कैरेक्टर बाय कैरेक्टर आप उसको रीड करेंगे और दूसरी जगह राइट करेंगे. ठीक है, उसके लिए आपको आयो वगैरह वगैरह लगेगा. सॉरी, समवन फ्रॉम योर साइड प्लीज लेट मी नो द लॉजिक. ओके, हाउ यू आर गोइंग टू डू इट, बिकॉज इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, एंड आई नीड ईच एंड एवरी एस्पेक्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर प्रोसेस. ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, जस्ट अनम्यूट योर सेल्फ एंड देन स्पीक. ओके, पूरा एक प्रोसेस एक साथ में बता दो कोई. अदिति, मैसेज टाइप कब तक करते रहेंगे? एक बार अनम्यूट करो और बोलो. कोई बोल रहा है कि नहीं बोल रहा है कोई? चलो फटाफट, वी डोंट हैव मच टाइम. ये एग्जांपल के लिए हम लोग को 5 मिनट टाइम लगेगा, देन आफ्टर दैट द सिस्टम कॉल कैटेगरीज एंड वो सब हमको पढ़ने के लिए 5 मिनट टाइम लगेगा, 5-10 मिनट. कमाल है. अच्छा, स्टिल स्टिल यू आर राइटिंग. अब मुझे इसको रीड करने के लिए जाना पड़ रहा है वहां पर. आपने क्या बोले हैं? ओपन बोथ द फाइल्स, रीड डेटा फ्रॉम फर्स्ट फाइल एंड राइट द डेटा इनटू द सेकंड फाइल. ओके, चलो ठीक है, हम लोग अभी फटाफट आते हैं. एक्चुअली दिस एग्जाम्पल इज गिवन इन गैल्विन. ओके, द बुक विच आई about which I told you that the Galvin Silver Chairs Galvin. Okay, this is the book which is being used globally for this operating system subject. Okay, so let me take you to the particular book only. ठीक है, वो book में हम लोग जाते हैं. So it will be for us to understand कहाँ पर है system call. Okay, so I took this example from over here only, but just going through all those things, so इसलिए मैं यहाँ पर directly आपको लेकर आ गया. I hope this is visible to you. Okay, तो और बड़ा करते हैं हम लोग इसको, थोड़ा सा और बड़ा करते हैं. ठीक है, so this is regarding system call. Okay, so actually जो example book के अंदर है वो examples है, मैं आप लोग को बताना चाह रहा हूँ के हाउ द सिस्टम कॉल इज बीइंग यूज्ड एंड वेयर द सिस्टम कॉल इज यूज्ड. ओके, सो बेसिकली उन्होंने बोला सिस्टम कॉल प्रोवाइड्स एन इंटरफेस टू द सर्विसेज मेड अवेलेबल वगैरह बाय द ऑपरेटिंग सिस्टम एंड ऑल दैट रिटर्न. मैंने यहीं से लिया था. ठीक है, इसके बाद की स्लाइड मेरा खुद की. सो बिफोर वी डिस्कस हाउ एन ऑपरेटिंग सिस्टम मेक्स सिस्टम कॉल अवेलेबल, लेट अस फर्स्ट यूज एन एग्जांपल टू इलस्ट्रेट writing a simple program, writing a simple program to read data from one file and copy them to another file. So that's the problem definition I've taken from this particular book. Okay, so the very first thing,
द फर्स्ट इनपुट दैट द प्रोग्राम विल नीड इज द नेम्स ऑफ द टू फाइल। सबसे पहले तो हम लोग को दो फाइलों का नेम लगेगा, ठीक है। द फाइल फ्रॉम विच वी आर गोइंग टू कॉपी द डेटा, एंड इन द सेकेंड फाइल वी आर गोइंग टू राइट द डेटा, ठीक है। सो फ्रॉम वन फाइल वी हैव टू रीड द डेटा, फ्रॉम इन सेकेंड फाइल वी हैव टू राइट द डेटा, ठीक है। तो यहाँ से कैरेक्टर बाय कैरेक्टर रीड करना है, यहाँ पर कैरेक्टर बाय कैरेक्टर आपको राइट करना है, ठीक है। आगे चलते हैं। सो दीज नेम्स कैन बी स्पेसिफाइड इन मेनी वेज। थोड़ा उसने इसको बहुत मतलब बहुत इलाबरेट किया है, ठीक है। तो इसको हम लोग थोड़ा सा अवॉइड करते हैं। तो यहाँ पर आपका अगर देखा जाए तो इसके नाम लेने के अंदर भी बहुत सारे मैटर हो सकते हैं। लाइक वन अप्रोच इज दैट द प्रोग्राम टू आस्क द यूजर फॉर द नेम। या तो आप यूजर को पूछो भाई इनके नाम क्या है, ठीक है। एंटर द नेम ऑफ द फाइल फ्रॉम विच यू वांट टू कॉपी। तो फिर यूजर एंटर करेगा कि इसका नाम है abc.txt, ओके। सो दैट्स द वन रीजन, मतलब ये एक है। और इन एन इंटरेक्टिव सिस्टम दिस अप्रोच विल रिक्वायर्ड अ सीक्वेंस ऑफ सिस्टम कॉल। यहाँ पर हमको सिस्टम कॉल लग सकते हैं। फर्स्ट टू राइट अ प्रॉम्प्टिंग मैसेज ऑन द स्क्रीन एंड देन टू रीड द डेटा ऑन द फाइल फ्रॉम द कीबोर्ड और कैरेक्टर। फिर आप यूजर को पूछेंगे कि भाई इसका नाम क्या है। एक तो ये अप्रोच हो गया। फिर दूसरा एक अप्रोच ये हो सकता है कि आपको हर एक काम के लिए उसके लिए मैसेज हेलो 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 माइक चेक, हेलो माइक चेक, 1 2 3, 1 2 3, एम आई ऑडिबल, माई वॉइस इज लैगिंग, इज इट स्टिल लैगिंग और कमिंग, नो ना, ओके। थोड़ा सा मैं और लाउड बोलता हूँ, थैंक यू सो मच। सो यहाँ ओके, विल कंसिडर दैट के वी हैव रिसीव द नेम ऑफ बोथ द फाइल, ओके। इनपुट फाइल एंड आउटपुट फाइल दोनों के नाम हम लोग के पास में आ गए, ठीक है। आगे चलते हैं। Once the two file names have been obtained, the program must open the input file and create the output file. ये हम लोग करेंगे, हमारा प्रोग्राम यही करेगा, इनपुट फाइल एंड आउटपुट फाइल दोनों को यूज करेंगे। ईच ऑफ दीज ऑपरेशन जहाँ पेस्ट करना है उस फाइल को भी ओपन करेंगे तो वहां पर भी आपको सिस्टम कॉल लगेगा। हो गया, आपको एक जगह सिस्टम कॉल यूज हो रहा है। पॉसिबल एरर्स भी आ सकते हैं, उसने वो भी मेंशन किया है। हेलो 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 हेलो, वॉइस आ रही है मेरी, ऑडिबल? ओके, सो वी हैव, ओके, वी हैव दी यू नो पॉसिबल एरर कंडीशन, ओके। द फाइल वी वॉन्ट टू ओपन, ओके, जहां से हम लोग को कॉपी करना है, हो सकता है वो फाइल वहां पे है ही नहीं, ठीक है। तो आप कॉपी कहाँ से करेंगे? एरर मैसेज अगेन सिस्टम कॉल यूज कर। चलो है, फाइल अवेलेबल है, तो क्या करना पड़ेगा आपको? उसको ओपन करेंगे, ओपन करके उसमें से रीड करना शुरू करेंगे। तो रीड करने के लिए अगेन यू रिक्वायर्ड वन सिस्टम कॉल, ओके। तो रीड कर लिए, रीड करने के बाद में आप उसको कॉपी करेंगे, कॉपी करने के लिए अगेन आपको एक सिस्टम कॉल, ठीक है। फिर वहां से कॉपी करके आपने उसको बफर में रखा, फिर वहां से आप उसको दूसरी फाइल जहां पर पेस्ट करना है वहां पर जाएंगे, तो वो फाइल का नेम लगेगा आपको, वो फाइल ओपन करेंगे। चलो ओपन हो गई, उसके लिए भी सिस्टम कॉल लगा। उसके लिए फिर उसमें आप राइट करेंगे, तो राइट करने के लिए यू रिक्वायर्ड वन सिस्टम कॉल, ठीक है। यानी फॉर यू नो फॉर यहाँ पर खाली एक एग्जाम्पल लिया है कि जस्ट कॉपी द कंटेंट फ्रॉम वन फाइल एंड पेस्ट इट इन टू अनदर फाइल। दैट्स अ सिंपल प्रोसेस, सिंपल टास्क, ओके। तो इस सिंपल टास्क में भी वी हैव टू यूज नंबर ऑफ सिस्टम कॉल फॉर रीडिंग द इंफॉर्मेशन, फॉर राइटिंग द डेटा, फॉर रीडिंग द डेटा, फॉर राइटिंग द डेटा, फॉर ओपनिंग द डेटा, फॉर ओपनिंग द फाइल। ये खाली फाइल मैनेजमेंट के हुए। फिर आपको प्रोसेस को ओपन करना पड़ेगा, पहले प्रोसेस को ओपन करके, फाइल को ओपन करके, फाइल में रीड करके, दूसरी फाइल में राइट करना, यू नो लॉट ऑफ टास्क। एक टास्क के अंदर बहुत सारे टास्क आएंगे, एंड फॉर डूइंग दिस स्मॉल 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 टास्क वी नीड सिस्टम कॉल, ओके। इन छोटे छोटे काम के लिए भी हमें सिस्टम कॉल रिक्वायर्ड, ओके। तो यहाँ से मैं थोड़ा सा और कंटिन्यू करता हूँ। व्हेन द प्रोग्राम ट्राइज टू ओपन इनपुट फाइल, ये तो चलो हो गया। ओके, सो वी मे फाइंड दैट देयर इज ऑलरेडी एन आउटपुट फाइल विद द सेम नेम, ओके। सो व्हाट एवर नेम वी हैव मेंशन कि भाई एबीसी से कॉपी करना है और एक्स वाई जेड में पेस्ट करना है, abc.txt में से कॉपी करना है और xyz.txt में पेस्ट करना है। सो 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 दीज आर द नेम व्हिच आई हैव बीन गिवन।
सो हम लोग के पास सब कुछ अच्छा चल रहा है, ठीक है. सो वी हैव कॉपी द कंटेंट फ्रॉम abc.txt एंड वी आर ट्राइंग टू फाइंड द डेस्टिनेशन फाइल. और हम लोग ने डेस्टिनेशन पे देखा तो मिल गई फाइल, हमारे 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 प्रोग्राम ने चेक किया. सो प्रोग्राम हैज यू नो फाइंड दैट पर्टिकुलर फाइल xyz.txt. तो टारगेट फाइल मिल गई, अब उसको ओपन करना है, उसमें पेस्ट करना. नाउ द सिचुएशन में कॉज द प्रोग्राम टू अबॉर्ट. ओके, अच्छा अगर इनकेस फाइल नहीं मिली तो क्या करेंगे, फाइल क्रिएट करेंगे. तो फाइल क्रिएट करने के लिए दूसरा सिस्टम कॉल. ओके, अच्छा उसके पहले और एक सिचुएशन, अगर आपको इनपुट फाइल ही नहीं मिली, इनपुट फाइल ही नहीं मिली तो आप क्या करेंगे, आपको अबॉर्ट करना, आपका जो टास्क है, जो प्रोसेस है, वो अबॉर्ट करना पड़ेगा. ठीक है, तो यहाँ पर भी दिया. अनदर ऑप्शन है, ओके, तो यहाँ पर देखो उसने बोला है व्हेन बोथ द फाइल्स आर सेट अप. एक्चुअली जो बुक्स वाले होते हैं ना, बहुत फुर्सत में होते हैं ये, हर एक चीज को, एक छोटे से टास्क को इतना बड़ा एक्सप्लेनेशन उसने लिया. मैं इसके लिए मैंने पॉइंट्स भी नहीं लिखा, जस्ट मैंने आपको प्रॉब्लम डेफिनेशन बताया. तो चलो, नाउ बोथ द फाइल्स आर सेट अप. ओके, सो बोथ द फाइल्स आर सेट अप, वी एंटर अ लूप दैट रीड्स फ्रॉम वन इनपुट फाइल. अगेन फॉर रीडिंग वी नीड वन सिस्टम कॉल एंड राइट टू द आउटपुट फाइल, अगेन वी नीड अ सिस्टम कॉल. ओके, each read and write must return status information regarding various possible errors. okay, आपने यहाँ से input file में से एक character copy किए तो वो भी information में आप रखेंगे कि भाई I have copied one character from the abc.txt and I'm going to paste this this particular character into xyz.txt. okay, so ये मैंने एक किया. तो ये status information रखने के लिए भी आपको क्या लगेगी, इन्फॉर्मेशन मेंटेनेंस के सेक्शन में एक सिस्टम कॉल होता है, वो सिस्टम कॉल लगेगा. सो नाउ आई विल शो यू कौन कौन से सिस्टम कॉल है. वन इनपुट, द प्रोग्राम में फाइंड दैट द एंड ऑफ द फाइल हैज बीन रीच. ओके, रीड किया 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 किया, लास्ट में एंड ऑफ लाइन पे हम लोग पहुंच गए. ठीक है, उसको ईओएल बोलते हैं बेसिकली. सो एंड ऑफ फाइल, ईओएफ बोलते हैं. तो एंड ऑफ फाइल पे आप लोग पहुंच गए. तो एंड ऑफ फाइल पे पहुंच गए तो वो इंक्रीमेंट करना है कि भाई हम लोग का जो डेटा कॉपी करेगा, द डेटा इज कम्प्लीटेड. ठीक है, नाउ देयर इज नथिंग टू कॉपी. ओके, तो फिर आप जहां जहां इन्फॉर्म करना है, आपको हर जगह पे कोई ना कोई सिस्टम कॉल लगे. ठीक है, सो इट वाज जस्ट अ सिंपल एग्जांपल कि वी हैव टू कॉपी द डेटा फ्रॉम वन फाइल एंड पेस्ट इनटू अनदर फाइल. तो इन सब काम के लिए भी हमको सिस्टम कॉल लगा है. ठीक है, सो एक छोटा सा एग्जाम्पल था, वो एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर मेंशन किया. ओके, अब कुछ इम्पोर्टेंट बात है. ठीक है, मैंने मतलब चीजों को समराइज किया हूँ. द फर्स्ट थिंग, सिस्टम कॉल प्रोवाइड इंटरफेस बिटवीन द प्रोसेस एंड ऑपरेटिंग सिस्टम. ठीक है, तो प्रोसेस और ऑपरेटिंग सिस्टम के बीच में एक आपको इंटरफेस प्रोवाइड करता है. और ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड इंटरफेस बिटवीन द यूजर एंड द हार्डवेयर. ठीक है, सो हर किसी का एक जो ना जो मोटो है वो आप अपने दिमाग में रखो. जो सिस्टम कॉल्स प्रोवाइड्स इंटरफेस बिटवीन प्रोसेस जो के रन हो रहे हैं, हमारे एग्जीक्यूट हो रहे हैं, द प्रोसेस एंड ऑपरेटिंग सिस्टम के बीच में क्या करते हैं, इंटरफेस प्रोवाइड करते हैं. इट अलाउज द यूजर लेवल प्रोसेस टू रिक्वेस्ट सर्विसेज फ्रॉम द ऑपरेटिंग सिस्टम. ओके, और कैसे होता है बेसिकली, वो यूजिंग डिफरेंट सिस्टम कॉल. दे आर जनरली अवेलेबल एज द असेंबली लैंग्वेज इंस्ट्रक्शन व्हिच आर रिटन इन सी, C++, ऐसे भी है. सिस्टम कॉल कैन बी ग्रुप इन टू मेजर फाइव कैटेगरीज. ओके, तो द फर्स्ट कैटेगरी इज प्रोसेस कंट्रोल, द सेकेंड इज फाइल मैनेजमेंट, द थर्ड इज डिवाइस मैनेजमेंट, द फोर्थ इज इंफॉर्मेशन मेंटेनेंस एंड द फिफ्थ इज कम्युनिकेशन. ओके, सो दीज यू नो वी हैव लॉट ऑफ सिस्टम कॉल फॉर डूइंग दिस स्मॉल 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 टास्क. वी हैव लॉट ऑफ सिस्टम कॉल एंड ऑल दो सिस्टम कॉल्स आर ग्रुप इन टू दीज फाइव कैटेगरीज. ठीक है, तो ये फाइव कैटेगरीज के अंदर हर सारे के सारे सिस्टम कॉल आपको मिल जाएंगे. ओके, सो लेट स्टार्ट विद द फर्स्ट वन, दैट इज प्रोसेस कंट्रोल. ओके, सो इन प्रोसेस कंट्रोल जो नीचे इमेज है वो मत देखो, वो मत देखो. ठीक है, सो इन द फर्स्ट प्रोसेस कंट्रोल वी हैव टू यू नो वी हैव सिस्टम कॉल लाइक वी हैव एंड, वी हैव अबॉर्ट. अगर प्रोसेस को एंड करना है, प्रोसेस को अबॉर्ट करना है, तो उसके लिए ये सिस्टम कॉल यूज होते हैं. ठीक है, उसके बाद में है लोड एंड एग्जीक्यूट. प्रोसेस को लोड करना, प्रोसेस को एग्जीक्यूट करना, प्रोसेस को क्रिएट करना, प्रोसेस को टर्मिनेट करना, प्रोसेस को मेमोरी एलोकेशन करना, उसको मेमोरी फ्री करना उससे, और प्रोसेस के एट्रीब्यूट्स को गेट करना, प्रोसेस के एट्रीब्यूट को सेट करना. ठीक है, जैसे एट्रीब्यूट्स में एक चीज आती है
प्रोसेस की प्रायोरिटी. ओके, वी हैड अ डिस्कशन अबाउट दिस प्रायोरिटी ऑल्सो. व्हेन यू टॉक अबाउट द प्रायोरिटी, हायर प्रायोरिटी प्रोसेसेस आर ऑलवेज एक्सेप्टेड. हायर प्रायोरिटी प्रोसेसेस आर ऑलवेज एक्सेप्टेड एज द फर्स्ट वन. ओके, अगर कोई लो प्रायोरिटी प्रोसेस अगर एग्जीक्यूट हो रहा है तो उनको पीछे करके, उनको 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 ना प्रीम्प्ट करके, उनको पीछे करके, उनको बाहर निकाल के जो हायर प्रायोरिटी प्रोसेस है उनको आगे किया जाता है. ठीक है, तो इसके लिए इसको कहते हैं एट्रीब्यूट सेट करना. अगर कोई अगर अगर आपको किसी प्रोसेस की एट्रीब्यूट सेट करना है, इसकी प्रायोरिटी चेंज करना है, तो यू कैन डू सो. ठीक है, सो ऑल दीज अबव आर दी सिस्टम कॉल विच आर प्रेजेंट इन द प्रोसेस कंट्रोल. यानी कि प्रोसेस के रिलेटेड जो जो टास्क हो सकते हैं वो टास्क यहाँ पर हम लोग ने मेंशन किया. ओके, उसके नीचे जो आप लोग को डायग्राम दिख रहा है प्रोसेस कंट्रोल का, उसमें जो बीच में जो कॉलम है दैट इज फॉर विंडोज. दीज आर द सिस्टम कॉल विच आर अवेलेबल इन विंडोज ऑन एंड द राइट हैंड साइड में जो कॉलम है वो है इट इज फॉर लिनक्स. ओके, सो दीज आर द सिस्टम कॉल विच आर यूज इन द लिनक्स. ओके, सो इफ आई टॉक अबाउट द लिनक्स वन, देन फॉर इज अ सिस्टम कॉल यूज टू क्रिएट. हाँ, फॉर्क इज अ सिस्टम कॉल विच इज यूज टू क्रिएट अ चाइल्ड प्रोसेस. ओके, प्रोसेस को क्रिएट करने के लिए फॉर्क कमांड यूज करते हैं. ठीक है, ऐसे ही वेट एंड एग्जिट टू सिस्टम कॉल्स आर देयर इन टू सिस्टम कॉल्स आर देयर इन द लिनक्स वन. ओके, इन द विंडोज वी हैव क्रिएट प्रोसेस, वी हैव एग्जिट प्रोसेस, वी हैव वेट फॉर सिग्नल ऑब्जेक्ट. तो अलग अलग नाम है इनके. सो दीज आर द सिस्टम कॉल विच आर यूज विच आर रिलेटेड विद द प्रोसेस मैनेजमेंट. We have second category as a file management, okay? Also called as file manipulation. In अच्छा file से related क्या-क्या काम हो सकते हैं हम लोग को, हमारे पास में क्या-क्या काम हो सकते हैं? File को create करना, file को delete करना, file को open करना, file को close करना, file में read करना, file में write करना, file को reposition करना, file के attributes को get करना, file के attribute को set करना. So all these systems call will be available in the file management. Okay, it means all the tasks which are related with the file will be done by using system calls which are there in the file management section. Okay, तो जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी मैं बोलूंगा फाइल को मुझे ओपन करना है, तो फाइल को ओपन करने के लिए मैं उसको खाली ऐसे ही बोलूंगा अपने मुंह से कि फाइल ओपन हो जा, तो फाइल ओपन हो जाएगी? नहीं ओपन हो जाएगी. वो किसकी भाषा समझेगी? हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम किसकी भाषा समझता है? सिस्टम कॉल की भाषा समझता है. तो उसको सिस्टम कॉल लगेंगे, तो जब जब तक कि वो ओपन सिस्टम कॉल से उस पर्टिकुलर फाइल को कॉल नहीं करेंगे तो वो फाइल आपकी ओपन नहीं है. सो दोज आर दीज आर द सिस्टम कॉल व्हिच यू नो व्हिच कम्स इन बिटवीन द प्रोसेस एंड ऑपरेटिंग सिस्टम एंड हेल्प्स यू टू डू द टास्क व्हिच आर रिक्वायर्ड. ओके, यू कैन ओपन फाइल, यू कैन क्लोज फाइल, यू कैन क्रिएट, यू कैन डिलीट, यू कैन रीड द फाइल, यू कैन राइट द फाइल. ओके, यू कैन गेट द एट्रीब्यूट, name of the file, size of the file, modification date, all these are the attributes. Okay, you can get the attributes of a file and you can set the attribute of a file. Okay, you can set the permission, you can set the name, you can set the size and all that you can do. Okay, so these are all the system calls which are available in the file management. The next category is device management, or you can say device manipulation. Okay, so device se related matlab kya, for example aapne USB drive laga, आपने कुछ और इनपुट आउटपुट डिवाइस लगाए, तो जो आपने इनपुट आउटपुट डिवाइस लगाया है तो उसको डिटेक्ट करना, उसको लेना, उसको सिस्टम के साथ में कनेक्ट करना, ये सारा काम आपका डिवाइस मैनेजमेंट देखता है. क्योंकि वी हैव अ रिक्वेस्ट डिवाइस, वी हैव रिलीज डिवाइस. जब आपने पेन ड्राइव अपना इंसर्ट किए तो आपका प्रोसेस आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को रिक्वेस्ट करेगा कि भाई ये आईओ डिवाइस लगाया है, इसको एक्सेप्ट करो. फिर आप उसको रिलीज करते हैं, इजेक्ट करते हैं, उसको आप सेफली रिमूव करते हैं, तो क्या होता है, आपका डिवाइस मतलब रिलीज डिवाइस की रिक्वेस्ट जाती है ऑपरेटिंग सिस्टम को, तो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम उस डिवाइस को रिलीज करता है. ठीक है, तो दिस ये सारा काम आपका ऐसे चलता है. ठीक है, सिस्टम कॉल के थ्रू चलता है. वी हैव लॉजिकली अटैच डिवाइस एंड डिटैच डिवाइस, वी हैव रीड, आप डिवाइस में राइट रीड कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, उसके एट्रीब्यूट्स ले सकते हैं, उसके एट्रीब्यूट सेट कर सकते हैं. ठीक है, सो ऑल दिस आर सिस्टम कॉल. सिस्टम कॉल पे भी क्वेश्चन आता है, और ये सारे जो सेक्शन है, सारे जो कैटेगरीज है उनके सिस्टम कॉल है वो एग्जाम में लिखना होता है. ठीक है, एंड द बॉटम वन द डायग्राम व्हिच वाज सीइंग द मिडिल कॉलम इज फॉर द ऑल द सिस्टम कॉल, ऑल द कीवर्ड्स व्हिच आर अवेलेबल इन विंडोज
on the right hand side, all the system call which are available in the Linux operating system. The next one is information maintenance. Okay, so we can get the time, we can get the date, or we can set the time or date. Okay, this is one system call. We can get the system data, we can set the system data. Okay, we can get the process or file or device key attributes. We can set the process, file, or device key attributes. So those are also there in the information maintenance section or category. Okay, the last one is regarding the communication. In communication, we can create communication, we can delete communication, we can send message, we can receive message, we can transfer the status of the message, we can attach and we can detach the remote devices also. Okay, so all these are the system calls which are available in the communication category. Okay, so remember one thing that we have these five categories, as you can see. मैंने आपको जो बताया यहाँ पर बताया आप लोगों को मैंने यहाँ पर बताया कहाँ चला गया बाबू. Okay, so हाँ मैंने आपको बताया नेक्स्ट ये है ना. तो प्रोसेस कंट्रोल यहाँ पर बताया ना भाई, प्रोसेस कंट्रोल, फाइल मैनेजमेंट, डिवाइस मैनेजमेंट, इंफॉर्मेशन मेंटेनेंस एंड कम्युनिकेशन. सो ऑल द सिस्टम कॉल्स. तो पहली चीज व्हाट वी हैव डन, सिस्टम कॉल्स, सिस्टम कॉल एक्चुअली प्रोवाइड द इंटरफेस बिटवीन द प्रोसेस एंड द ऑपरेटिंग सिस्टम. दोनों के बीच में इंटरफेस प्रोवाइड कर, कुछ कुछ काम करवाना है आपको, कुछ टास्क करवाना है, देन यू कैन टेल द सिस्टम कॉल टू डू द टास्क. ओके, इफ यू वांट टू ओपन अ फाइल, if you want to open a single file or folder, then you need a system call for that also. Okay, so un sare system call ko we have categorized, we have grouped into five categories, and those categories are process management, file management, device management, information maintenance and communication. Okay, so total five categories are there. All the system calls are present and they have been categorized into five categories. Okay, so this is all about the system call. And so here your chapter's end. Okay, so let me revise in 1 minute only. This is okay, so this is the syllabus or content of the first chapter. We have seen the introduction, we have seen the objectives of operating system, the functions of operating system, then evolution of operating system from, you know, from starting from the स्टार्टिंग का जो आपका एकदम वाला था, सिंगल ऑपरेटिंग सिस्टम वाला था, सिंगल इवोल्यूशन था. उसके बाद में आपका बैच आया, ठीक है, बैच के बाद में मल्टी प्रोग्रामिंग, एंड देन उसके बाद में आते गए सो अलग अलग इवोल्यूशन. उसके बाद में ऑपरेटिंग सिस्टम के स्ट्रक्चर, वी हैव सीन फोर स्ट्रक्चर ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, सिंपल, लेयर्ड, मोनोलिथिक एंड माइक्रो कर्नल. इवन सिंगल इज नॉट मेंशन इन द सिलेबस, बट देयर इज अ सिंपल ऑपरेटिंग सिस्टम, एंड सेकंड इज लेयर्ड वन, द लेयर्ड ऑपरेटिंग सिस्टम, then after that monolithic, and then microkernel. Then kernel ke bare mein hum log ne padha, it's the innermost, crucial most part of the operating system, and as we have seen the onion also, the innermost part of that particular onion is called as kernel, and the same thing applies over here also. And we have seen for kernel there are five types, there are four different types: monolithic, microkernel, exokernel, nanokernel. Okay, so these are the different types of kernel. Then shell के बारे में उतना डिटेल में नहीं है. तो shell is just a cover, just a part that covers the kernel. Kernel को cover करने वाली चीज actually shell. Okay. And the last one, the system call. System call में हम लोगों ने ये five categories थे. Okay. So here ends your chapter number one. From the next lecture, we will start with chapter number two. And I hope that you will enjoy from the second chapter, because we are going to learn different algorithm, different scheduling algorithm. Okay. Okay, so it is enough for today. We'll meet tomorrow with new chapter, with new things. Okay, thank you so much.